अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ रिया से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ आपके रोफ़ी अता फरमाए, आपकी ज़िंदगी में सानियाँ पैदा फरमाए और सानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं, निसान सनी है, 2014-15 मॉडल है, इंडियन व्हीकल है ये। इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा था, इसकी आरपीएम का प्रॉब्लम था, गाड़ी प्रॉपर रेस नहीं ले रही थी। इसका सिस्टम मैंने सारा डायग्नोस किया। लास्ट में जो मुझे इसका फॉल्ट मिला, इसका जो कैटलिक सिस्टम वगैरह है उसका कुछ प्रॉब्लम आ रहा था। अब गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं बराबर रेस ले रही है, इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। इसको मैंने जो ट्रीटमेंट किया, मैं सिर्फ आपको बेसिकली वो छोटा सा वीडियो बना के दिखाने के लिए ये बना रहा हूँ, ताकि आप लोगों को बताया जा सके कि अगर आपका एयर वगैरह का कुछ सर्कुलेशन का प्रॉब्लम आएगा तो फिर भी गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ेगी, आपकी गाड़ी रेस प्रॉपर नहीं लेगी, पिकअप का इशू आएगा, तो उसे किस तरीके हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। स्कैनर के ऊपर मैंने ऑलरेडी सारा चीज़ें इसकी चेक कर ली थी, मैं वीडियो नहीं बना सका उसके ऊपर। अगर इसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आपका कैटलिक वगैरह का अगर कुछ एयर से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, गाड़ी की पेट्रोल की एफिशिएंसी भी डाउन हो जाती है और इसका पिकअप का भी प्रॉब्लम आ जाता है। मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे केमिकल्स और ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जिससे आप अपना कैट का सिस्टम और बाकी का जितना भी इनटेक का सिस्टम है क्लीन कर सकते हैं। जो वाल्व वगैरह होते हैं, जो आपके इंजेक्टरों का स्प्रे होता है, उससे काफ़ी अच्छा आपको परफॉर्मेंस मिलने लग पड़ता है। अब ये देख सकते हैं आप, इस टाइम गाड़ी के अंदर पिकअप का इशू नहीं आ रहा है। इससे पहले बहुत ज़्यादा मिसिंग थी गाड़ी में। मैं बाहर चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये इसका कैट के लिए सिस्टम आता है, इसको क्लीन करने के लिए। ये मैंने इसको ड्रिप लगाई हुई है। आज से पहले आपने बंदों को ड्रिपें लगती हुई देखी हैं, मगर हमने अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी को भी ड्रिप लगाई हुई है। ये देख सकते हैं, इसके इंटेक के अंदर ये सिस्टम दिया हुआ है। ये लगाने के बाद तकरीबन आप 1 घंटा गाड़ी स्टार्ट करके छोड़ दें और इसके अंदर जितना भी कार्बन वगैरह और कुछ चौकीज का प्रॉब्लम आ रहा है वो सारा कुछ क्लीन कर देगा। ये आप देख सकते हैं, ये मार्केट में आपको ईज़िली मिल जाती है। गल्फ़ कंट्रीज़ में जो रहते हैं उनके लिए ईज़िली है। इसके आप देख सकते हैं अपना कैट वगैरह सारा चीज़ें, वाल्व, हर चीज़ आपकी क्लीन कर देता है। ये ड्रिप खलास होने के बाद इसका एक बार हम थ्रोटल बॉडी भी क्लीन करेंगे और इसका एयर क्लीनर भी रिप्लेस कर देंगे, फिर इंशाल्लाह ये अच्छे तरीके परफॉर्मेंस मिलेगी। आप इनटेक के किसी जगह पे भी इसे लगा सकते हैं, इस पाइप में भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा सकते हैं, जिससे आपके इनटेक के अंदर ये स्प्रे करता रहे साथ में, क्योंकि एयर का वैक्यूम रहता है, एयर अपनी तरफ ये सक कर रहा होता है हेड। तो आप इन पाइपों में किसी जगह पे भी इसे लगा सकते हैं। इसके आगे एक निडर रहती है जो कि अंदर ड्रॉप करती रहती है। फिर ये आप देख सकते हैं, इधर ड्रॉप्स आ रहे हैं और ये जगह पूरी इस टाइम ठंडी हो चुकी है। ये देखें, बाहर आ चुकी है, ये देखें पानी आ रहा है ऊपर, इतना ठंडा कर देता है सिस्टम को। ये तकरीबन 35-40 मिनट या 1 घंटे का टाइम आप लेगा, पूरा सिस्टम इसका क्लीन कर देगा। आप देख सकते हैं, बाद में इधर से भी ये बाहर निकालता रहेगा। रेस करनी पड़ती है आपको, तकरीबन 1500-2000 आरपीएम बीच में थोड़ा थोड़ा देना पड़ता है और ये सिस्टम क्लीन करता रहता है। अब इस टाइम माशाल्लाह बिल्कुल प्रॉपर इसका पिकअप आ रहा है, किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। ये एवरी 6 मंथ या 1 ईयर में आप एक बार ये ट्रीटमेंट करते रहें तो उससे ज़्यादा आपके इंजन की परफॉर्मेंस बेटर रहती है, क्योंकि जो कार्बन वगैरह होता है आपके कैट सिस्टम में भी जाता है, जिसकी वजह से चौकीज हो जाती है और गाड़ी की परफॉर्मेंस वीक हो जाती है। उम्मीद है इस वीडियो से आपको फ़ायदा हासिल होगा। 5 वक्त नमाज़ पढ़ें, कुरान पाक पढ़ें, तौबा इस्तग़फ़ार करें। अगर किसी के साथ नेकी और भलाई करने का मौका मिलता तो ज़रूर करें, यही दुनिया आखिरत की कामयाबी है। अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका फ़िल्टर है जो चेंज किया है। ये देखें, इसमें मिट्टी देखें कितनी है, हालत भी ये देखें। ये अब नया लगाया ला के।
ये हर एवरी 6 मंथ के बाद या 1 ईयर में आपको एयर फ़िल्टर लाजम रिप्लेस करना चाहिए और एवरी 2 मंथ आपको इसको क्लीन करना चाहिए। अगर ये आपका फ़िल्टर की वजह से प्रॉब्लम करेगा, इसके अंदर डस्ट ज़्यादा होगी तो आपकी ये थ्रोटल बॉडी चोक करेगा, उधर से फिर एयर के साथ आपके वाल्व वगैरह, इंजेक्टर वगैरह को भी कार्बन बनाएगा, प्रॉब्लम करेगा। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी होते हैं इन चीज़ों की मेंटेनेंस रखना। ये देखें किस तरीके से इसमें मट्टी निकल रही है, ये देखें।